नागौर की भूमि पर कई देवी देवताओं ने अवतार लिया। यहाँ पर कई संतों ने तपस्या की। आज नागौर के टांकला ग्राम में संत किशनदास जी के द्वारा एक खेजड़े के नीचे 27 वर्ष तक तपस्या की। दरअसल आज एक ऐसे खेजड़े से रूबरू करवाने जा रहे हैं जिसकी छाल पीने से खांसी व खुलखुलिया रोग ठीक हो जाता है। ये खेजड़ा गुरु दरियाव जी के द्वारा अपने शिष्य किशनदास जी को एक टहनी दी और उन्होंने टहनी को 5 वर्ष तक सिंचाई करके एक पेड़ का रूप दिया। ये पेड़ दिव्य चमत्कारी के रूप में जाना जाता है। यहाँ पर कई प्रकार के रोग जैसे कोढ़ का निवारण होता है तथा मुख्यतः यदि कोई ये पेड़ की छाल पी लेता है तो उसकी खांसी ठीक हो जाती है। दीक्षा लेने के बाद में महाराज वहाँ से आए थे तो किशनदास जी महाराज बोले थे दरियाव जी महाराज को कि आप टांकले हमारे प्राणी में पधारो। तो महाराज बोले थे कि आप ये खेजड़ी की डाली ले जाओ, ये हरी हो जाएगी तब मैं आऊँगा। तो किशनदास जी महाराज यहाँ तपस्या की थी, 5 साल के अंदर वो डाली हरी हो गई। तो फिर बाबू जी यहाँ पधारे थे और दरियाव जी महाराज दर्शन देने के लिए किशनदास जी महाराज यहाँ 27 साल तक बैठ करके भजन किया और रोज़ वे काम करते अपना जो बेजा बनते 24 हाथ का, तो 12 हाथ का रेजा है जो वो दान 24 हाथ का रेजा बनते, 12 हाथ का रेजा है वो अपने घर में काम लेते थे और 12 हाथ का रेजा है वो दान पुण्य में दे देते थे। किशनदास जी महाराज रोज टांकला से नागौर पैदल पधारते थे और हरकाराम जी महाराज गुरु भाई थे, उनके रोज सत्संग करके और वापस यहाँ पधारते थे। और महाराज का बहुत बहुत चमत्कार है। यहाँ आते हैं खांसी वाले, खुलखुलिया वाले, कोई सर्प कर्जा काट जाता है, कोई भी कीड़े की परिस्थिति वाले आते हैं तो वो ठीक होते हैं, यहाँ जाते हैं। एक प्रेम सिंह नाम है हमीराना वाला, उनके गुमान सिंह नाम का एक बच्चा था, उनको सर्प काट गया तो उनका शरीर छूट गया। फिर बाद में उनको अपने घर जाते थे, उस समय में महाराज के यहाँ खेजड़ा था, इस खेजड़े के नीचे उनको सुला के और चले गए। तो 300-400 पाउंडा दूर चले जाते हैं। जाने के बाद में वो बच्चा चिल्ला के और पिताजी को आवाज़ दी। आज के दिन वो नागौर में रहते हैं, मौजूद है। डारूर में नहीं कोई बाई थी, उनके शरीर में कोढ़ थी, वो इनका खेत यहाँ पास में है, तो उनके घर वाला डरा के और उसको निकाल दी। तो फिर बाद में उनके शरीर में वो कोढ़ ठीक हो गई तो आपने वो घर चली गई। ये परंपरा चलती रही है, महाराज की कृपा है। एक पर्चा नहीं है, 444 पर्चा यहाँ पे किशनदास जी महाराज का हुआ थी। हमारा नाम मनोहर दास जी महाराज टांकला।